की दाढ़ी की बुनियाद डाल दी। खड़े हो जाओ, देखो कहो सब लोग माशाल्लाह, फिर कहो माशाल्लाह, फिर कहो अभी रखी है, अभी एक मुट्ठी होगी तब अच्छी मालूम होगी। है अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। कैसे मालूम है आपको? मुफ्ती अहमद साहब मुफ्ती हैं, ये आलिम भी हैं मुफ्ती भी हैं। माशाल्लाह। بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے شیخ مرشد عارف باللہ حضرت اقدس حضرت مولانا شاہ حکیم محمد اختر صاحب ادام اللہ فیوضہم کا یہ کلام، کلام معرفت و محبت، آپ کو پڑھ کر سنایا جا رہا ہے حضرت کی کتاب فیضان محبت سے۔ آج کے اس کلام کا عنوان ہے معراج عشق۔ حضرت والا دامت برکاتہم العالیہ کی عمر غالباً اس وقت 18 سال تھی جب حضرت اقدس پھول پوری رحمہ اللہ کے ساتھ علی گڑھ، ہندوستان کا مشہور شہر ہے، وہاں چھتاری منزل، جہاں نواب چھتاری بہت بڑے رئیس آدمی رہتے تھے، اس میں حضرت والا اپنے شیخ حضرت شاہ پھول پوری رحمہ اللہ کے ساتھ مہمان تھے۔ حضرت والا دامت برکاتہم العالیہ نے اس وقت ان محلوں اور بنگلوں اور اعلیٰ قسم کے مکانات کے اندر ٹھہرے ہوئے ہونے کی حالت میں یہ اشعار کہے ہیں، اس سے ہم حضرت والا کے قلب کا اس زمانے میں کیا عالم تھا یہ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ مجھے یاد ہے 3-4 سال پہلے جب میں یہاں حاضر ہوا، حضرت والا نے ایک مرتبہ عشاء کے بعد یہ اشعار سنے اور مجلس کا وقت تقریباً 1 گھنٹہ متجاوز ہو گیا، مگر حضرت یہی اشعار سنتے رہے۔ عجیب و غریب اشعار ہیں جن کے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت اور دنیا کی فنائیت کسی درجے میں اتر گئی ہو تو پھر ان اشعار کا ایک خاص مزہ اور خاص لطف اسے آتا ہے، اور اندازہ ہوتا ہے کہ واقعی جو کچھ حضرت والا فرما رہے ہیں بے شک وہ بالکل سچ اور برحق ہے، اور اس کے بغیر زندگی بالکل بیکار ہے۔ رہوں روز و شب گرچہ باغ ارم میں، رہوں روز و شب گرچہ باغ ارم میں، وہ دونوں جہاں دے اقلیم ہو ہر قدم میں، میرے دل میں تیرا اگر غم نہیں ہے، میرے دل میں تیرا اگر غم نہیں ہے تو یہ ساری راحت کا مزہ نہیں۔
کے معنی سم اور سم دونوں طرح پڑھا گیا ہے، اس کو زہر، اس کے معنی ہے زہر۔ ہمارے حضرت والا دامت برکات ملالیہ فرماتے ہیں، اگر زندگی کے اتنے عیش و آرام مجھے مل جائیں کہ ہفت اقلیم ساتوں سلطنتوں کا میں مالک ہو جاؤں، اور ہر قدم پر مجھے عیش و عشرت میسر ہو اور نصیب ہو، اور رات و دن میں گویا کہ جنت کے باغ میں رہ رہا ہوں، اللہ تعالیٰ اتنا مجھے سب کچھ دے دیں، لیکن اگر اللہ کی محبت کا غم دل میں موجود نہ ہو، تو فرماتے ہیں یہ سارے سامان عیش و عشرت کسی زہر سے کم نہیں ہے۔ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ روایت منقول ہے میرے دوستو، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کسی آدمی کو سارا زمانہ بھر یعنی قیامت تک اسے زندگی ملے، اور پھر اس پوری کائنات کی بادشاہت عطا ہو، اور مرنے کے بعد اسے جہنم میں ایک غوطہ عذاب میں دیا جائے، اور پھر یہ پوچھا جائے تیرے اوپر کبھی کوئی آرام کی گھڑی گزری، میرے دوست وہ یہ جواب دے گا کہ مجھے تو آرام کا پتہ ہی نہیں، میں نے کبھی آرام چکھا ہی نہیں۔ میرے محترم دوستو، دنیا کو ہم سب کچھ سمجھنے والے اور دنیا کے مزوں میں منہمک ہو جانے والے اور مٹنے والے، دنیا کے استعمال کو کوئی اللہ والا برا نہیں کہتا، کوئی معیوب نہیں سمجھتا۔ جتنی ہماری تقریریں دنیا کی مذمت و برائی پر ہے، یہ اصول یاد رکھیے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں ایسا منہمک ہو جانا، لگ جانا کہ اللہ کو بالکل بھول جانا، میرے دوستو پھر یہ دنیا کسی زہر سے کم نہیں ہوتی، زہر قاتل ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما، مفسر ابن کثیر رحمہ اللہ اس واقعے کو نقل کرتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں کہ کبھی کبھی مدینے سے باہر چلے جاتے تھے، اور جو گھر ٹوٹے پھوٹے پڑے ہوتے تھے، ان کی دیواروں پر کھڑے ہو کر یہ سوال کرتے اور پوچھتے تھے، اے ان مکانات کی ٹوٹی ہوئی دیواروں، میں تم سے پوچھتا ہوں، بتاؤ تمہارے رہنے والے آج کہاں گئے، کہاں ہیں وہ لوگ جنہوں نے بڑے عیش و عشرت کے ساتھ ان گھروں کو سجایا رچایا بسایا تھا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر خود سوال کرتے، حضرت مفتی شفیع صاحب لکھتے ہیں، اپنے قلب کی نگرانی کے لیے کہ میرے دل میں دنیا کی محبت پیدا تو نہیں ہو گئی، دنیا سے کوئی انس اور لگاؤ دل میں تو نہیں آ گیا، میں نے اس کے جاہ مرتبے منصب عہدے اور اس کی عزتیں اور مقام اور مرتبوں کو میں نے دل میں کوئی جگہ تو نہیں دے لی، اس دل کی نگرانی کے لیے میرے دوستو یہ سوال کرتے، اور پھر کہتے کل شیء ہالک الا وجہا، سب مٹ جائے گا، اے ابن عمر تیرا بھی ایک دن یہی حال ہوگا، تو بھی ایسے ہی مٹ کر ختم ہو جائے گا، جیسے ان مکانوں کے مکین آج نظر نہیں آ رہے ہیں، اسی طرح ابن عمر تیرا بھی ایک دن یہی حال ہوگا کہ تو بھی یہاں رہنے والا نہیں ہوگا۔ میرے دوستو، ریاکاری، شہرت، جاہ، مقام، مرتبہ، عیش، عشرت، اس کا علاج ایک جملے میں ہے کہ ہم صرف یہ دیکھ لیں، 100 سال پہلے اس کراچی میں کچھ لوگ تھے جو بڑے دند بناتے اور اپنی شہرتوں کے چرچے کرتے پھرتے تھے، آج ان کا نہ نام باقی نہ نشان باقی، اور 100 سال بعد میرا بھی حشر اسی طرح ہوگا، ایک دن کہیں نہ کہیں کسی روئے زمین کے کسی خطے میں میرے دوستو چند آدمی میری اور آپ کی لاش اٹھا کر زمین کی نظر کر دیں گے، بس اتنی حقیقت ہے اس دنیا کی۔ اس لیے حضرت والا فرماتے ہیں، جی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کی ایک دوسری بات مجھے یاد آئی، نقل فرماتے ہیں کہ ایک اللہ والے ایک عابد و زاہد کے پاس سے گزرے جا رہے تھے۔ وہ عابد و زاہد کہاں بیٹھے تھے؟ وہ عابد و زاہد بیٹھے تھے کہ ان کی ایک طرف تو کوڑا کچرا گاؤں کا جو پڑا رہتا ہے وہ پڑا ہوا تھا، اور دوسری طرف میرے دوستو قبرستان تھا۔ تو وہ بزرگ اس اللہ والے کے پاس، اس عابد و زاہد کے پاس سے جو گزرے، فرمایا کہ اے عابد و زاہد، تیرے دونوں جانب جو چیزیں اور سامان ہیں وہ تیری عبرت کے لیے کافی ہے، ایک طرف تو انسانوں کا خزانہ ہے، اور ایک طرف دنیا کے عیش و عشرت و مال و دولت کا خزانہ پڑا ہوا ہے۔
दोनों से इबरत और नसीहत हासिल कर सकते हैं। इंसानों का अंजाम ये कब्रिस्तान जो कब्र की मिट्टी है ये है, और जो हम खाते पीते और जिन चीजों पर ऐश इशरत करते उनका अंजाम ये कूड़ा करकट यहाँ पड़ा हुआ है। तो हजरत वाला इसको फरमाते हैं बड़े दर्द भरे अंदाज से, दोस्तों अंदाज लगाइए कि कल्ब का क्या आलम होगा उस जमाने में, और जब से तरक्की करते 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 अल्लाह ताला ने इस वक्त अपनी खास किस किस्म की तजल्लियात हजरत वाला के कल्ब को अता की होंगी, हम यकीन से कोई बात कह नहीं सकते। जायज नहीं है इस्लाम में शरीयत में कि किसी के दर्जे को तय करें, लेकिन हम हुस्न जन आसार और कराइन की बुनियाद पर हुस्न जन से कह सकते हैं मेरे दोस्तों कि मिसल आईने के जिस तरह आईना चमकता और साफ शफाफ होता है, अल्लाह ताला ने अपनी मारिफत और मोहब्बत के ऐसे दरिया बहाए हैं कि मिसल हजरत वाला का कल्ब, जैसे हजरत हाजी इमदादुल्लाह ने फरमाया आईने दो तरह के होते हैं, अल्लाह वालों के दिल हजरत हाजी साहब फरमाते हैं उन दो आईनों में से किसी एक आईने की तरह है। एक तो वो आईना के सूरज के सामने करो तो उसकी रोशनी कागज पर पड़कर कागज को रोशन करेगी, लेकिन एक आईना मेरे दोस्तों इतना पावरफुल होता है कि जब सूरज के सामने करके आप कागज पर उसकी रोशनी डालें तो उस कागज में से धुआं उठना शुरू हो जाता है। यही अल्लाह वालों के दिल का हाल है मेरे दोस्तों। हम हजरत वाला के बारे में यही गुमान करते हैं अल्लाह ने ऐसा दिल दिया है कि जो लोग बैठते हैं उनके दिल में इश्क मोहब्बत की आग भड़क उठती है, अल्लाह ताला के इश्क की आग लग जाती है। मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह एक हदीस पाक पर बहस करते हुए लिखते हैं, ये तसव्वुफ जो है ना हमारा मेरे दोस्तों, इस खानका और इस अहले हक की जितनी खानका है इनका ये तसव्वुफ कोई फर्जी और वहमी और तवाहुमात और गैर शरी चीजों पर मबनी नहीं, कुरान और सुन्नत से जो बाल बराबर चीज हटी हुई हो याद रखना हमारा तसव्वुफ वो नहीं है। ऐन शरीयत ऐन कुरान और सुन्नत जो है सिर्फ वही तसव्वुफ है, जो उससे हट गया वो तसव्वुफ नहीं, हमारे यहाँ तसव्वुफ नहीं। तो मुल्ला अली कारी फरमाते हैं जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है अल आइनु हक कौन, नजरे बद का लगना ये बिल्कुल बरहक है, बिल्कुल बरहक। मुहद्दिसीन ने शरह में लिखा ऐसा बरहक है कि अगर किसी खूबसूरत पहाड़ पर किसी की नजर लग जाए तो दोस्तों उसके टुकड़े करके रख देगी। और मैंने ये जुजिया पढ़ा है फिके की किताब में कि अगर इस्लामी मुल्क का बादशाह को ये पता चले फला की नजर लगती है और उसके अंदर ऐसी जहरीली शुआएं हैं, पूरी बात मेरी समझना, तो हाकिम वक्त को ये हक है कि उस आदमी को घर में नजर बंद कर दे और उसका वजीफा जारी करे कि तेरे कितने अखराजात, इतने कि हम हुकूमत से देंगे, तू बाहर नहीं निकलेगा क्योंकि लोगों को नुकसान पहुंच रहा है। ये जुजिया लिखा हुआ है फिके की किताबों में। आज हम लोग जो है ना अमलियात के बाम में, अभी नहीं इंशाल्लाह किसी दिन मैं अर्ज करूंगा, इसमें कुछ तो इफरात का शिकार है लेकिन कुछ तफरीद का शिकार है। बेपनाह बच्चों को जो रात को रोते और परेशान करते हैं, बहुत ज्यादा ये होता है कि वो नजर की वजह से परेशान करते हैं, किसी की नजर लगी होती है, हम दवाई पे दवाई पिला रहे हैं, हॉस्पिटलों में ले जा रहे हैं, यहां वहां। बल्कि मैं आपको बताता हूं मेरी जिंदगी का तजर्बा है अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं कम अज कम मुहतात रह के कहता 40-50% हॉस्पिटलों के जो बीमार हैं या तो मस्से शैतानी और या तो नजरे बद और या तो सहर में मुबतला है, और चौथी चीज है बीमारी, याद रखना ये चारों इस्लाम में बराबर दर्जे में साबित हैं। चार चीजें कुरान और सुन्नत से बेशुमार दलाइल से साबित हैं। क्या? नंबर एक, बीमारी से आदमी को नुकसान पहुंचता है। नंबर दो, नजरे बद से नुकसान पहुंचता, बुखारी तिर्मिजी में हदीसें भरी हुई है। और नंबर तीन, सहर से नुकसान पहुंचता है, बुखारी तिर्मिजी में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा सहर का किस्सा मौजूद है। और ये जो दो आयत सूरतें हैं अखीर की, सूरह फलक सूरह नास, ये उतरी सहर की काट के लिए है, ये उतरी सहर की काट के लिए है। और इसी तरह मेरे दोस्तों मस्से शैतानी यानी शैतान का छूकर इंसान को नुकसान पहुंचाना, चारों चीजें साबित है। बस बात क्या है सुने जरा,
मैं बहुत शरे सद्र से ये कहता हूँ कि मेरे दोस्तों, अगर मेरी और आपकी जिंदगी में इत्तिबाए सुन्नत आ जाए तो जैसे आखरत की कामयाबी है, गारंटी से कहता हूँ कि ये सारी अलाएं बलाएं सबसे हिफाजत हो जाएगी। मगर हम सुन्नत पे चलना नहीं चाहते। सुनो, अल्लाह के नबी ने क्या बताया, सुबह सवेरे 3 मरतबा सूरह इखलास, सूरह फलक, सूरह नास पढ़ो। अल्लाह के नबी ने क्या बताया, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बताया, हर नमाज के बाद सूरह फलक, सूरह नास, सूरह इखलास पढ़ो 3 मरतबा सुबह में और हर नमाज के बाद एक एक मरतबा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बताया, जब रात को बिस्तर पर लेटने लगो, देखो मगरिब बाद वाला तो अलग है, मगरिब बाद तो अलग पढ़ना है, जब रात को बिस्तर पर लेटने लगो तो सूरह फलक, सूरह इखलास, सूरह नास और हो सके तो आयतुल कुर्सी वगैरह भी, ये पढ़कर हजरत आयशा नकल करती हैं कि पूरे बदन पर अल्लाह के नबी ऐसे फिराते थे कि एक जगह भी बचती नहीं थी। अब हम सुन्नतों को भूल गए, टीवी देखते देखते सो रहे हैं, कल को कहते हैं जिन चिपट गया चलो आमिल के पास, जिन क्यों नहीं चिपटेगा उसका क्या कसूर है। आप जिन चिपटाने की सारी चीजें वो गंदे मनाजिर सामने रखते हुए सो रहे हैं, कहते जिन चिपट गया, बेहयाई के साथ नंगा नंगा अंदाज घर में रहने का, और कहते हम शौहर और बीवी ही तो हैं, क्या हरज है। उलमा और मुफ्तियों से पूछो, अगर सिर्फ शौहर बीवी भी हो, सिर्फ शौहर बीवी, मेरे दोस्तों मैंने पहले भी एक दिन बताया, पर्दा वो सत्र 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 अगर शौहर बीवी हो तब भी सत्र उसी तरह फर्ज है जैसे कि आप आम मजमे में निकले हुए हो। सत्र जो है, यहां बड़े उलमा बैठे हैं, जिस तरह जलवत में फर्ज है इसी तरह बिला जरूरत सत्र का खोलना खलवत में भी नाजायज है। हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी ने लिखा, अल्लामा यूसुफ बिन नौरी ने लिखा कि सत्र का छुपाना खलवत में भी जरूरी है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुम्हारे साथ वो जात है, मल्ला युफारिकुकुम, जो तुमसे किसी हाल में जुदा नहीं हो सकती। वो कौन है, फरिश्ते हैं, और वो कौन है, अल्लाह की जात आली है। अब हम नंगापन इख्तियार करें और गंदी तस्वीरें और टीवी वीसीआर इंटरनेट और अगले दिन से आमिलों के चक्कर काटें, शरे सदर से कहता हूं मेरे दोस्तों, इन सुन्नतों को हम जरा जिंदा तो करें। और फजर के बाद और मगरिब के बाद अल्लाह के नबी ने फरमाया तहव्वुजात पढ़ो। तहव्वुजात ऐसे ऐसे तहव्वुजात है कि किसी बड़े से बड़े जिन में ताकत नहीं कि उस तहव्वुज के सामने ठहर जाए। मेरे दोस्तों, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्कतुल मुकर्रमा में मबऊस और तशरीफ लाए तो सुनिए, ये सहाबा दौर जाहिलियत में क्या करते थे, जहां जब कहीं इनका पड़ाव होता था तो कहते थे अऊज़ु बिअज़ीम हाज़ल वादी, हम इस वादी के सबसे बड़े जिनकी पनाह में आते हैं। तो वो जिन खुश हो जाता था और फिर इनको सताता नहीं था। अल्लाह के नबी आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया अज़ीम हाज़ल वादी क्या होता है, कहो अऊज़ु बि كلمات الله التامات من شر ما خلق, कहो अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि तम्मात मिन शर्रि कुल्लि शैतानिन वहम्मह वअइनिल लाम, कहो अऊज़ु बिवजहिल्लाहिल अज़ीमिल लज़ी ला, अऊज़ु बिवजहिल्लाहिल अज़ीमिल लज़ी। यह भी एक दुआ है। एक सहाबी फरमाते हैं, अगर मुझे ये दुआ मालूम न होती तो मुझे ये यहूदी गधा बना देते, लजालतनिल यहूदु हिमारन लौला कलिमातिन अकुलुहुन्ना, अगर मुझे कुछ कलिमात मालूम न होते तो ये यहूदी मुझे गधा बना देते। ये कलिमात फिर पढ़ के सुनाए हजरत मीर साहब के पास, लिखे हुए हैं ये कलिमात, अऊज़ु बिवजहिल्लाहिल अज़ीमिल लज़ी, मुझे याद नहीं आ रहे, मैं खुद पढ़ता हूँ, मेरा मामूल है जी, जहन से ज़ुहूल हो गया। बहरहाल ये भी तअव्वुज़ है, ये इतने इतने ऊंचे तअव्वुज़ अपने अल्लाह की पनाह में आने के बाद किसी शैतान और जिन की ताकत है कि वो हमें छेड़ दे। मेरे दोस्तों, नहीं नहीं नहीं, ये सब आमिलों के चक्कर एक दिन में बंद हो जाएं, लेकिन हमारी जिंदगियों से सुन्नत निकल गई। आह, मैं तलबा को पढ़ाते हुए कहता हूँ, छोड़ो कि वो तो मिलना ही है आखरत में जो कुछ मिलेगा, मेरे नबी के ऐसे तरीके हैं खुदा की कसम कि इस दुनिया में सुबह से शाम तक की जिंदगी ऐसी हो जाएगी जैसे किसी फूल फूल के बाग और गार्डन में बैठे हैं हम, ऐसा दिल बागो बहार हो जाएगा, ये टेंशन और उलझने और ये सारी चीजें मेरे दोस्तों करीब भी नहीं लगेगी। लेकिन हमने छोड़ दिया इन सब चीजों को। मैं बता रहा था, मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह ने मिरकात में लिखा, अगर नजर बद लग सकती है तो अल्लाह वालों की नजर हक क्यों नहीं लगेगी।
और फिर क्या फरमाया, नजरुल आरिफीन, अल्लाह वालों की नजर इतनी कीमती शय है कि यजअलुल काफिर मुमिनन वल फासिक सालिहन, काफिर को मोमिन बना डालती है और फासिक को साले बना देती है। एक नजर अल्लाह वाले की जब किसी पे पड़ती है, मेरे दोस्तों इसकी तासीर बरहक है। इसीलिए मैं बारहा कहता हूँ हजरत वाला की तवज्जोहात की बरकत से कि यहाँ इस नियत से ना आओ कि कोई बयान और तकरीर सुननी है, इंशाल्लाह कोई चिल्ला ऐसे ही खामोशी से बैठ के लगा के देखे, असर किए बगैर नहीं, जबरदस्त इनकलाब दिल में लेके जाएगा। बस ऐसे बैठ जाए, ना हो तकरीर और बयान। गो मेरा, हजरत वाला का शेर है, गो मेरा वादे बयान नहीं, गो मेरा वादे बयान नहीं, मुझसे मिलना भी क्या बयान नहीं, गो मेरा वादे बयान नहीं, मुझसे मिलना भी क्या बयान नहीं, और कल्ब तो है अगर जुबान नहीं, कल्ब तो है अगर जुबान नहीं, आह तो है अगर फुगान नहीं, आह तो है अगर फुगान नहीं, और जख्म तो अगर निशान नहीं, जख्म तो है अगर निशान नहीं, इश्क को हाजत बयान नहीं, इश्क को हाजत बयान नहीं। बस बिचारों को ये फलसफा समझ में नहीं आता कि महज जाकर बैठने से क्या हासिल होगा। मेरे दोस्तों, कुरान सुन्नत में भरा हुआ है ये मंजर कि मतलब साथ रहो, साथ बैठो। वस्बिर नफ्सक मअल्लज़ीना यद्उन रब्बहुम, क्या हुक्म दिया जा रहा है, आप जाइए उनके साथ बैठिए वो जो अल्लाह को याद करने वाले हैं। तो इसी तरह मैंने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की वो रिवायत सुनाई थी। बहरहाल वक्त की किल्लत तो मैं अर्ज कर रहा था हजरत वाला के ये अशआर, मेरे दोस्तों हमारे कल्ब का ये हाल हो तो दुनिया के में मजे आ जाएं। रहो रोज़ो शब गरचे बागे इरम में, वो दोनों जगादे उमूम करम में, और करूं ऐश गोहर तरह की नियम में, अता हफ्त इकलीम हो हर कदम में, मेरे दिल में तेरा अगर गम नहीं है तो ये सारी राहत कमज से नहीं। और क्या आशा है हजरत के, बहुत खुशनुमा है ये बंगले तुम्हारे, ये गमलों के झुलमुट ये रंगी नजारे, अरे जी रहे हो ये किसके सहारे, के मरने से हो जाएंगे सब के नारे। अल्लाह, मेरे दोस्तों ये बातें हैं, इनसे हमें सबक लेना चाहिए कि जिनके सहारे हम जी रहे हैं, जिंदगी गुजार रहे हैं, और जिनकी खातिर 50-60 साल की सारी खून पसीने के लिए हमने तैयार कर रखी है। हजरत वाला फरमाते हैं इधर मरे और ये सब कनारे लगे, साथ जाएगा कौन सी चीज, साथ जाएगी जिसके लिए आज हमारे पास फुर्सत नहीं है। ये दिल जिसमें अल्लाह की मोहब्बत हो, जिसे कुरान कल्बे मुनीब और कल्बे सलीम कहता है, क़यामत के दिन ऐलान होगा कहाँ है कल्बे मुनीब और सलीम वाले, आओ मेरी जन्नत में दाखिल हो जाओ। इस दिल बनाने की कोई फिक्र
सेकंड नहीं मेरे दोस्तों, आई एम बिजी, नो टाइम, आई डोंट हैव टाइम, आई एम वेरी बिजी। जब उससे कोई बात करो तो यह है कि बिजी हूं, बिजी हूं, बिजी हूं। जब मलकुल मौत आएगा मेरे दोस्तों, हम उसको ये आंसर नहीं कर सकेंगे, ये जवाब नहीं दे सकेंगे कि मैं बहुत बिजी हूं, अभी मेरी रूह ना निकालो। इसलिए एक एक जुमले में सबक है कि जिन सहारों के, जिन चीजों के सहारे हम जी रहे हैं, हजरत फरमाते हैं तो सब मरकर किनारे हो जाएंगे। ए नवाब, छतारी मंजिल के नवाब, मैं तुझे भी सबक देता हूं कि तू इन बंगलों के सहारे मत जी, ऐसी चीज को साथ ले ले जो कि तेरा वो सहारा बनने वाली है हमेशा के लिए। अरे जी रहे हो ये किसके सहारे के, मरने से हो जाएंगे सब किनारे, अगर कुर्ब जाने बगारा नहीं है, अगर कुर्ब जाने बगारा नहीं है, ये नंगे खिजा है गुलिस्तान नहीं है। और तुम्ही से जन्नत भी जन्नत हमारी, यानी अल्लाह से, तुम्ही से जन्नत भी जन्नत हमारी, ना हो तुम तो जन्नत में भी हो मैं नारी। मोहब्बत की दिल पर लगे ज़र्बे-कारी, अल्लाह ताला हम सब के दिलों पर मोहब्बत की ज़र्बे-कारी लगा दे। मोहब्बत की दिल पर लगे ज़र्बे-कारी, मेरी कामयाबी की आ जाए बारी, मेरी जान का कोई सहारा नहीं है, मेरी जान का को जुज तेरे कोई हमारा नहीं है। और बहुत से सलातें हुए घर से बेघर, दिलों में जब उनके किया इश्क ने घर, मजा उनको आया जो इस संग दर को शाही से बेहतर। वो दिल जिसमें जलवा तुम्हारा नहीं है, वो दिल सब कहो पर तुम्हारा नहीं है। और कभी तो बा साल के अंदर में कभी तो बाहो फुगारो रगा हो, कभी दिल ही दिल में निहारो रगा हो, कभी एक खलिश सी महज पा रगा हो, कभी खून आंखों से बरसा रगा। और तेरे गम का जो है मारा नहीं है, किसी का वो हो पर तुम्हारा नहीं है। और जगह है वही सारी दुनिया में खुशतर, जहां आपके दर पे हो अख्तर, ना हरगिज मेरा असल हो और गैर का दर, यही
سعد اختر جو ہے آپ کا بس وہی ہے ہمارا ہمارا نہیں جو نہیں ہے تمہارا سبحان اللہ کچھ اشعار چھوڑے تھے حضرت وقت کی قلت کے جو پڑھ دوں ان کو یہ ہے عشق میں امتحان کس بشر کا بنائے ذبیحہ جو اپنے پسر کا پدر سے ہے جاز قلب و جگر کا پسر سے ہے جاز تسلیم سر تجھ سے بڑھ کر پیارا نہیں ہے اور تیرے عشق کے غم کا ادنا اثر ہے سبحان اللہ تیرے عشق کے غم کا ادنا اثر ہے کہ جا سر بکف زیرے تبر ہے تیرے عشق کے غم کا ادنا اثر ہے کہ جا سر بکف زیر تیغ و تبر ہے بکو اے ملامت کوئی در بدر ہے بشوق شہادت کوئی دار پر ہے اگر آپ کا غم ہمارا نہیں ہے مجھے ہر دو عالم گوارا نہیں ہے اور ملائک زخون شہیدان مل سے ہے محو حیرت آج لوگ کہتے ہیں سالکین کہ ہم سے گناہوں سے نہیں بچا جاتا میرے دوستو ہمت سے بات بنتی ہے یہ جو شہداء ہیں اور اللہ کی راہ میں اپنی جانوں کو ہاتھ پہ لے کے نکلے ہوئے سر بکف جو پھر رہے ہیں یہ کیوں پھر رہے ہیں اس لیے کہ انہوں نے ہمت کو استعمال کر کے اپنی جان دینے کا اللہ کے لیے فیصلہ کیا اور حضرت والا فرماتے ہیں کہ اللہ اتنے محبوب ہیں کہ اس پر جان دینا بہت آسان ہے کیونکہ اللہ اتنے پیارے ہیں اپنی سب سے پیاری چیز اس کے اوپر جان ہم قربان کر دیں یہ بہت آسان ہے اور چونکہ ملائک نے شروع میں جب حضرت آدم کو پیدا کیا گیا تو یہ کہا تھا آپ نے آدم کو پیدا کیا یہ بنی آدم تو لڑیں گے اور خون بہائیں گے حضرت والا کا بڑا عظیم شان مضمون ہے فرماتے ہیں جب ملائکہ اس منظر کو دیکھتے ہیں کہ ایک اللہ کا بندہ گھر بار بیوی بچے ہاں کہنا آسان ہے میرے دوستو لیکن بچوں کی محبت جب دل میں آتی ہے بیوی کی محبت جب دل میں آتی حضرت مفتی رفیع عثمانی نے وہ جو ہفتہ دو ہفتے یا پندرہ روز کا جو سفر جو لکھا تھا اس میں دیکھیے کیا کچھ لکھا ہے کہ جب میں قریب پہنچا تو مجھے فلاں میری بیٹی فلاں میرا بیٹا فلاں فلاں یاد آیا اور مجھے سارے خیالات دل میں گھومنے لگے لیکن اللہ کے یہ بندے میرے دوستو جو اپنی جان کو اس طرح لیے پھرتے ہیں تو ملائکہ اس حالت کو دیکھ کر رشک کرتے ہیں کہ ہم نے تو کہا تھا مفسد ہوں گے یہ اپنی جانوں کے نذرانے ہیں اللہ آپ کے لیے پھر رہے ہیں اس مضمون کو حضرت بیان فرماتے ہیں ملائک زخون شہیدان ملت محبت کی ہمت سے ہے محو حیرت کہا تھا کہ مفسد بشر کی ہے فطرت ولے شاد باش جنون محبت تیرے غم سے بڑھ کر کوئی غم نہیں ہے بشر سے یہ جاز غم کم نہیں ہے
और जगह है वही सारी दुनिया में खुशतर, जहां आपके दर पे होगा मेरा सर, यही है शबो रोज फरियाद अख्तर। और जो है आपका बस वही है हमारा, हमारा नहीं जो नहीं है तुम्हारा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू।